आपके पास Realme GT7 है या कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप शटर साउंड को टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं। कैमरा पे क्लिक करके आप फ़ोटो क्लिक करते हैं तो इस टाइप से शटर का साउंड आता है। ये जो साउंड है तो इसको बंद करने के लिए आप कैमरा पे क्लिक कर लेंगे, 3 लाइन पे क्लिक करेंगे, सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे शटर साउंड को टर्न ऑफ करने के लिए ऊपर ही ऑप्शन देखने को मिलता है, ये रहा। शटर साउंड को ऑफ कर लिया, इसके बाद बैक कर लेंगे। अब यहाँ पे फ़ोटो क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, फ़ोटो एकदम साइलेंट तरीके से क्लिक हो रही है। तो कभी आप यहाँ पे सेल्फी में टाइमर यूज़ करते हैं या फिर बर्स्ट शूटिंग का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे आपको कैमरा को साइलेंट नहीं करना है, शटर साउंड को ऑन रखना है। बाकी आप कभी रीसेट वगैरह करते हैं फ़ोन को या कैमरा को रीसेट करते हैं तो यहाँ पे जो भी सेटिंग आपने ऑन ऑफ की है शटर साउंड की या किसी भी चीज़ की, वो दोबारा से एक्टिवेट हो जाती है। तो आपको फिर से साउंड को ऑफ करना पड़ेगा। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।